So we are going to continue with our discussion, Introduction to Referencing Styles. So in the last class, we were seeing about the basic ideas behind referencing and citing, and why it should be done, and how plagiarism should be avoided. Today we'll see about when to create a reference. So what are the situations where the references should be given, so that it does not make our content plagiarized. So to avoid plagiarism, we should give citations and give references properly in our text. So to give the source of tables, pics, statistics, diagrams, which might be copied or have been a source of idea. So generally, we can pick up the tables, we copy the tables or table data or pictures or statistics or diagrams from some source that we have studied in book or some journal. Then definitely it should be cited in our text if we are using them or if we are getting inspired from them. When describing a theory, model or practice associated with a particular writer. So naturally, whenever we are going to express our research, whenever we are going to do our research, we will be working on already established theories and models. We will be improving the models, or we will be modifying or making some improvements on some algorithms, but there must be some base from which we are getting inspired. So the theory, model or practice associated with a particular writer should be properly referenced. To give credibility to an argument presented by us. So whenever we are putting an argument, whenever we are trying to hypothesize something, or we are going to propose some idea, there should be a solid background of that, ki kahan se wo idea aaya hamare paas, jiske karan humne jo hai uska base idea kahan se aaya tha hamare paas, jiske basis pe humne koi hypothesis design kiya hai ya to humne koi proposal likha hai. So uska credibility ko bhi jo hai batata hai, agar hum properly reference karke usko batate hain ki is particular source se humko idea mila tha, usko hum log ne modify kiya aur humne naya idea create kiya. When giving emphasis to a particular idea that has found a measure of agreement. So same jaise abhi maine bataya ki jis idea se humne inspiration liya hai, us idea ke ka jo jo propounder hai, jo proposer hai, unka naam zarur reference mein dalna hai. To inform the reader of sources of direct quotations or definitions. So if we want to put direct quotations, that is not more than 40 words from a particular source, then inside double quotes we have to put the quotations, we have to put the text, and we have to give the reference from which we are getting the quotations. So not more than 40 words is allowed while we are quoting exactly what a particular author has already proposed. When paraphrasing another person's idea that you feel is particularly significant. So paraphrasing has to be done as it is, copy paste नहीं करना है. So paraphrasing करते वक्त भी हमको reference बताना है कि हमने उस particular author का idea को या उस particular author के कुछ paragraphs को हमने जो है यहाँ पे बताया है और उसको paraphrase करके लिखना है, so that plagiarism के दायरे में नहीं आना चाहिए. So these are the situations where we have to give references, we should give references in order to avoid any kind of plagiarism for the text that we are writing. So referencing styles mein jo hai, there are various kinds of referencing styles. Sabse kuch popular referencing styles mein hai American Psychological Association, APA style bolte hain. To ye jo hai psychology, nursing, education and other social sciences ke liye use kiya jata hai. So hum jo kaam kar rahe hain wo bhi engineering ya management jo hai wo bhi jaise, that is a kind of a science. So उसमें ए पी ए स्टाइल यूज़ किया जा सकता है. देन मॉडर्न लैंग्वेज एसोसिएशन एम एल ए स्टाइल जिसको बोलते हैं, रेफरेंसिंग स्टाइल होता है जो लिटरेचर आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज़ के लिए रहेगा. सो ये एम एल ए स्टाइल जो है ह्यूमैनिटीज़, मतलब जो जो मैनेजमेंट ग्रुप के हैं उनके लिए एम एल ए स्टाइल भी एप्लीकेबल होता है. चिकागो मैनुअल ऑफ स्टाइल हिस्ट्री इंफॉर्मेशन साइंस एंड जर्नलिज्म के लिए यूज़ करेंगे. अमेरिकन मेडिकल एसोसिएशन ए एम ए स्टाइल जो है हेल्थ साइंसेज के लिए यूज़ करेंगे. अमेरिकन केमिकल सोसाइटी ए सी एस केमिस्ट्री के लिए, अमेरिकन मैथमेटिकल सोसाइटी ए एम एस फॉर मैथमेटिक्स,
अमेरिकन सोसाइटी ऑफ सिविल इंजीनियर्स ASCE जिसको बोलते हैं, वो इंजीनियरिंग के लिए यूज़ करेंगे। सो दीज आर द स्टैंडर्ड रेफरेंसेस रेफरेंस स्टाइल्स दैट वी शुड यूज इन आवर थेसिस और इन आवर जर्नल आर्टिकल्स और कॉन्फ्रेंस आर्टिकल्स। सो एक स्टैंडर्ड तरीके से हमको हमेशा स्टाइल्स को यूज़ करना है, रेफरेंसिंग स्टाइल्स। और ये बहुत ज़्यादा डिपेंड करेगा कि किस टाइप के, जैसे फॉर एग्जांपल वी आर पब्लिशिंग अवर आर्टिकल फॉर ए जर्नल, सो फॉर दैट जर्नल देर देर हैज़ टू बी ए पर्टिकुलर स्टाइल। द जर्नल का जो वेबसाइट होगा उसमें फॉर ऑथर्स, इंफॉर्मेशन फॉर ऑथर्स करके एक लिंक रहता ही है, जिसको यूज़ करके हम जो है वी विल गेट द आइडिया ऑफ विच काइंड ऑफ ए स्टाइल, विच काइंड ऑफ ए रेफरेंसिंग स्टाइल वी शुड अप्लाई इन आवर टेक्स्ट। सो चाहे वो कॉन्फ्रेंस के लिए हो, चाहे जर्नल्स के लिए हो, सभी के इंफॉर्मेशन उनके वेबसाइट्स में मिल जाएगा, जिसमें हाँ जी सर मतलब हम पहले तो इनके इस एपीए स्टाइल या एमएलए स्टाइल के थ्रू बना लें, जी उसके बाद हम उनकी साइट पे जाके देखें वो किस टाइप का मांगते हैं, फिर उसको हम थोड़ा बहुत कॉपी पेस्ट से थोड़ा बहुत ठीक ठाक करके हाँ उनके अकॉर्डिंग वही चीज हम टाइप कर सकते हैं जो हमने अपने पहले उसमें किया है। हाँ जैसे तो ये आपका, आपने जैसे अपना कंटेंट बना लिया हो पहले से ही, ये सोच के नहीं कि पर्टिकुलर जर्नल के लिए मुझे बनाना है, आपने एक जनरलाइज्ड वे में एक आर्टिकल बना लिया है, और वो आर्टिकल आप चाहते हैं कि अलग अलग जर्नल्स में उसको प्रिंट करवाएं, जो भी जर्नल उसको एक्सेप्ट कर ले वहाँ पे प्रिंट हो जाए। तो व्हाट वी डू इज़ वी जनरली वी आर नॉट श्योर कि कौन सा जर्नल हमारा कंटेंट को एक्सेप्ट करेगा, तो एट ए टाइम हम क्या करते हैं, एक से ज़्यादा जर्नल्स में हमारे कंटेंट को हम पब्लिश कर मतलब वो कर देते हैं, सेंड कर देते हैं। तो अब आप उस पर्टिकुलर जर्नल के हिसाब से हमको उसका स्टाइल को जो है अडाप्ट करना पड़ेगा। सोच लीजिए 3 अलग अलग जर्नल्स में आपने पब्लिश करने के लिए भेज दिया है, तो उसके उससे पहले आपको उस पर्टिकुलर जर्नल का जो रिक्वायरमेंट है उसको पूरा करना पड़ेगा। तो उसमें स्टाइल्स भी आ जाते हैं, रेफरेंसिंग स्टाइल्स भी उसमें इंक्लूड होते हैं। सो सोच लीजिए एक जर्नल आपको बोले एपीए स्टाइल में होना चाहिए, एक जर्नल ने आपको एमएलए स्टाइल में करने बोला, एक एक जर्नल ने आप लोग को जो है आपको सोच लीजिए एएससी स्टाइल में करने बोला, तो उसके हिसाब से आप अपने रेफरेंसिंग स्टाइल को चेंज कर लेंगे और उस जर्नल को सबमिट कर देंगे। बिकॉज जो जर्नल का रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से ही हमको रेफरेंसिंग स्टाइल यूज़ करना जरूरी है, नहीं तो हमारा जो आर्टिकल है वो रिजेक्ट हो जाएगा। सर सो वो चीज़ ये हम चीज हाँ के ये चीज केवल रिसर्च पेपर्स के लिए है कि थीसिस के लिए भी है? हाँ थीसिस के लिए जो है वो CSV2, क्योंकि हम तो CSV2 से कनेक्टेड हैं, CSV2 में जमा करना है, तो CSV2 का ही गाइडलाइंस फॉलो करेंगे। जो CSV2 गाइडलाइंस देगा वही हमको फॉलो करना है, ओके सर ओके ठीक है। सो CSV2 जो आपको ईमेल वगैरह भेजेगा उसमें आपको बता देगा कि ये पर्टिकुलर स्टाइल को आपको ऑब्जर्व करना है और ये रेफरेंसिंग स्टाइल वगैरह रखना है और क्या क्या कंटेंट्स होने चाहिए, मतलब हेडिंग्स क्या क्या होने चाहिए, तो वो हेडिंग्स भी आपको बता दिया जाएगा, और उसकी नंबरिंग कैसे करनी है, पेज नंबर्स कैसे दिखेंगे, और उसमें क्या क्या कंटेंट होंगे, मतलब क्या क्या मेजर उसके हेडिंग्स होंगे, वो पूरा जो है आपको मैनुअल में बता दिया जाएगा फ्रॉम द CSV2। ओके सर ओके सर ठीक सर, नेक्स्ट जो है ऑथर डेट वर्सेस न्यूमेरिकल स्टाइल्स। ये दो टाइप का स्टाइल होता है। ऑथर डेट स्टाइल जो होता है ये ऑथर नेम अलोंग विद द डेट इन ब्रैकेट्स हम देते हैं, सो दैट इज वन ऑफ द वेज। एंड दूसरा स्टाइल होता है न्यूमेरिक स्टाइल होता है, जो स्क्वायर ब्रैकेट्स में हम नंबर्स डालते हैं। सो ये एक्चुअली क्या रहता है, ये हमारा जो है रेफरेंसिंग स्टाइल है, जिसमें जो कुछ कुछ जर्नल्स जो है ऑथर डेट मांगते हैं, कुछ कुछ जर्नल्स न्यूमेरिक स्टाइल मांगते हैं। सो CSV2 का जो आप जैसे वो सबमिट करेंगे अपना थेसिस जब सबमिट करेंगे, तो वो ऑथर डेट स्टाइल को प्रेफर करते हैं रादर देन न्यूमेरिक स्टाइल। और जैसे कोई जर्नल्स होते हैं जनरली वो न्यूमेरिक स्टाइल ज़्यादा प्रेफर करते हैं, सो जैसे IEEE के जर्नल्स जो हैं वो न्यूमेरिक स्टाइल को प्रेफर करते हैं। सो न्यूमेरिक स्टाइल और ऑथर डेट स्टाइल का बहुत बेसिक डिफरेंस क्या है कि न्यूमेरिक स्टाइल में हम स्क्वायर ब्रैकेट में नंबरिंग डालते हैं, वो जो नंबर हम लिख रहे हैं वो हमारे रेफरेंसेस सेक्शन में वो नंबर्स होने चाहिए और उनके रेफरेंस उसका डिटेल रेफरेंसिंग जो है वो हमारे रेफरेंसेस सेक्शन में होना चाहिए। वैसे ही जब हम ऑथर डेट स्टाइल में लिखते हैं तो वो हमारे अल्फाबेटिकल ऑर्डर में रेफरेंसेस तैयार होने चाहिए विद ऑथर डेट, और उसको मेंशन करते हैं हम लोग इन शॉर्ट फॉर्म इनसाइड अवर टेक्स्ट, जिसको साइटेशन बोलते हैं। हम अपने इन टेक्स्ट साइटेशन जो है वो एक शॉर्ट वे में रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे यहाँ पे आप ऑब्जर्व करेंगे कि इसमें मायर्स लिखा हुआ है, मायर्स स्क्वायर ब्रैकेट में 1 लिखा है, सो दिस इज न्यूमरिक स्टाइल।
जिसमें ऑथर का नेम अलोंग विद द न्यूमरिक स्टाइल हमने स्क्वायर ब्रैकेट में 1 लिखा है, और रेफरेंस सेक्शन में कैसे दिखेगा वो 1 के करस्पॉन्डिंग में मेयर्स कॉमा डी ब्रैकेट में 2008 एंड डिटेल ऑफ द पब्लिकेशन, द टाइटल ऑफ द पब्लिकेशन एंड द पब्लिशर्स नेम, दिस इज लंडन टेलर एंड फ्रांसिस, पेज नंबर इन द जर्नल वेयर द आर्टिकल इज देयर, पेज नंबर, ठीक। एंड इसी का अगर ऑथर डेट स्टाइल कहे तो जैसे पार्टर ब्रैकेट में 2003 कॉमा पेज नंबर 258 लिखा है, हैश, और मतलब ये हमारे टेक्स्ट में इन टेक्स्ट साइटेशन हम जो है वो इस टाइप से लिखेंगे। हाँ सर जी सर जस्ट इसमें देख रहा था मैं, जैसे अकॉर्डिंग टू मेयर्स राइट साइड में 1 लिखा है न्यूमेरिक में, हाँ और रेफरेंस सेक्शन में लेफ्ट साइड में लिखा है हाँ ये हाँ 1, हाँ इसका कुछ मीनिंग है क्या सर, मीन हाँ डिफरेंस? एक्चुअली क्या होता है, रेफरेंस सेक्शन में हम पूरे जो है वो सीरीज में डालते हैं, 1 2 3 4 पूरे जो रहेंगे, जैसे इंडेक्स जैसे होता है ना उस टाइप से रहता है, तो उसमें जो है न्यूमेरिक वैल्यूज ओके पहले लिखते हैं हम लोग, ओके ओके और ओके इन टेक्स्ट जब हम लिखते हैं तो हम न्यूमेरिक वैल्यू, हम कई बार ऐसे भी होता है मेयर्स नहीं लिख के आप सिर्फ न्यूमेरिक वैल्यू लिख दीजिए स्क्वायर ब्रैकेट में 1, वो भी चलेगा, ओके तो ओके मेयर्स मत ओके भी नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा, ओके सर क्योंकि ये जो स्क्वायर ब्रैकेट में 1 दिया है वो यूनिकली आइडेंटिफाई कर लेगा कि 1 जो है ये रेफरेंस 1 को रेफर कर रहा है, वो यूनिकली आइडेंटिफाई हो जाता है, इसलिए जो है हम जो है न्यूमेरिक स्टाइल जब लिखते हैं तो जरूरी नहीं है कि ऑथर का नाम लिखें, लिख भी सकते हैं, अगर नहीं भी लिखते तो भी चलेगा, क्योंकि कई बार क्या होता है इसमें मल्टीपल ऑथर्स होंगे तो मल्टीपल ऑथर्स के नेम्स तो यहाँ नहीं लिखेंगे हम, डायरेक्टली नंबर लिख देते हैं न्यूमेरिक स्टाइल के स्क्वायर ब्रैकेट में, नंबर लिख देते हैं, तो दैट नंबर कैन बी रेफरेंस इन द रेफरेंस सेक्शन डायरेक्टली, वो बहुत आसानी से हमको दिख जाता है स्क्वायर ब्रैकेट में 1 2 3 4 जो भी लिखा है, तो दैट इज इजियर टू आइडेंटिफाई। ऑथर डेट स्टाइल जो है उसमें हमको ऑथर नेम लिखना बहुत ज़रूरी है, बिना उसके हमको पता नहीं लगेगा कि कौन सा रेफरेंस पे हम जा रहे हैं, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना पड़ता है कि अगर हम लोग ऑथर डेट स्टाइल यूज़ कर रहे हैं तो हमारा रेफरेंसेस सेक्शन में पूरा जो है अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ऑथर्स का जो है लिस्टिंग होना चाहिए, ऑथर विद देयर डिटेल्स, रेफरेंस डिटेल्स, तो ऑथर डेट स्टाइल में ऑथर का नेम ब्रैकेट में डेट एज वेल एज पेज नंबर, ये क्या करता है डेट और पेज नंबर उसको यूनिकली आइडेंटिफाई कर लेता है, होता क्या है जैसे फॉर एग्जांपल इफ देयर इज मोर देन 1 बार्टर, बार्टर नेम से ही दो तीन पब्लिकेशंस हैं, सर, सेम एक सोच लीजिए सेम क्वेश्चन, बार्टर, उसने 3 पब्लिकेशंस दिए थे, उन तीनों पब्लिकेशंस को आपने अपने रेफरेंस में यूज किया है, तो तीनों पब्लिकेशंस में आपको आइडेंटिफाई कैसे कर पाएंगे कि कौन सा अलग है, ये डेट और उसका पेज नंबर से आइडेंटिफाई हो जाएगा कि ये अलग अलग पब्लिकेशंस का रेफरेंसेस हम दे रहे हैं यहाँ पे, साइटेशंस दे रहे हैं, क्योंकि आपके लास्ट रेफरेंसेस सेक्शन में ये बार्टर जो है वो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में दिया हुआ रहेगा, ठीक है, आपको देना पड़ेगा उन। जी सर ये जो ब्रैकेट्स में न्यूमेरिक वैल्यू है, ये क्या रेफरेंस रिसर्च पेपर का रेफरेंस को बताना है या हाँ, ऑथर नाम को बताना है? ये रिसर्च पेपर का रेफरेंस बता रहे हैं, ये देखिए यहाँ पे नीचे लिखा है ना, ये जो लिखा है स्क्वायर ब्रैकेट में 1 मेयर्स कॉमा डी 2008 कंस्ट्रक्शन इकोनॉमिक्स अ न्यू अप्रोच सेकेंड एडिशन लंडन टेलर एंड फ्रांसिस, ये है डिटेल ऑफ द रेफरेंस, ये रेफरेंस का डिटेल्स है। सर इसमें एक चीज जोड़ना मेरे को, जैसे 5 रेफरेंस या 5 रिसर्च पेपर का हमने रेफरेंस लेके लिखा है, अलग हाँ अलग 5 आर्थर अलग अलग है, तो हाँ हम हाँ उसको कैसे लिखेंगे ब्रैकेट्स में 1 2 3 4 और आर्थर का नाम हो जाएगा? नहीं उसकी जरूरत नहीं, ऑथर का नेम देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, स्क्वायर ब्रैकेट में 1 कॉमा स्क्वायर ब्रैकेट में 2 कॉमा स्क्वायर ब्रैकेट में 3 ऐसे लिख सकते हैं, कि अगर तीनों का आपने एक ही पैराग्राफ को आप कहना चाहते हैं कि ये एक पैराग्राफ मैंने इन तीनों ऑथर्स के रेफरेंसेस यूज करके बनाया है, तो स्क्वायर ब्रैकेट में 1 कॉमा स्क्वायर ब्रैकेट में 2 कॉमा स्क्वायर ब्रैकेट में 3 एंड देयर योर टेक्स्ट, उसके बाद आपका टेक्स्ट आ जाएगा, ओके ठीक है। तो सर वो हेडिंग देने से वो पब्लिकेशन वाले को कैसे पता चलेगा हमने सिर्फ 1 2 3 लिख दिया है तो वो का कहाँ से हमने लिया है? इसी टेक्स्ट में इस पर्टिकुलर जहां पे आपने साइटेशन दिया है ना उसी पर्टिकुलर आर्टिकल के अंदर ही आपको एक रेफरेंस सेक्शन बनाना पड़ता है, ठीक ओके है, ओके सर, हाँ हाँ उसी ठीक उसी टेक्स्ट में होगा, ठीक, उसी उसी पर्टिकुलर आर्टिकल में ही रहेगा वो, जी, ओके सर। ठीक। तो दिस इज टू वेज ऑफ रिप्रेजेंटिंग द रेफरेंसेस एंड साइटेशन स्टाइल्स। अब जो है सोर्स ऑफ रेफरेंसेस क्या क्या हो सकते हैं, बुक हो सकता है, जर्नल हो सकता है, न्यूज़पेपर और मैगजीन आर्टिकल्स हो सकते हैं, कॉन्फ्रेंस पेपर प्रोसीडिंग्स हो सकते हैं, एनुअल रिपोर्ट्स, इंस्टीट्यूशनल गवर्नमेंट पब्लिकेशंस, इलेक्ट्रॉनिक सोर्सेज लाइक वेबसाइट, सीडी रोम्स, डेटाबेसेस, थेसिस
already published thesis reports and unpublished work also be can be used as references. So ये सभी references हम use करेंगे. अब इसके लिए क्या होता है, हर type का जैसे book का reference का तरीका अलग है, journal का अलग है, newspaper का अलग है, conference paper का अलग होता है, annual report का अलग होगा, ये सभी का reference styles अलग अलग रहते हैं. ठीक है, जैसे APA के ही जो है अगर हम देखना शुरू करेंगे तो इसमें book का, journal का, ये सब का citation का जो तरीका है वो अलग अलग रहता है. सो दैट इट कैन बी आइडेंटिफाइड वेरी क्लियरली दैट ये बुक का रेफरेंस है, ये जर्नल का रेफरेंस है, ये कॉन्फ्रेंस पेपर का रेफरेंस है, एक्सेट्रा. ठीक, सो रेफरेंसेस सोर्सेस के ऊपर डिपेंड करता है कि किस टाइप का आपको रेफरेंस जो है टेक्स्ट लिखना है, रेफरेंस टेक्स्ट में क्या लिखना है. ये जो है जर्नल का या बुक जिस जिस भी जगह पे आप उसको पब्लिश कर रहे हैं उसके वेबसाइट में उसका डिटेल दिया रहेगा कि कैसे आपको यूज करना है. एक बेसिक जो नॉलेज है मैं आपको अभी देने वाला हूँ इसी से रिलेटेड. अब रेफरेंस लिस्ट जो है, ये रेफरेंस लिस्ट क्या होता है, ये आपके टेक्स्ट में ही लास्ट में रहता है. रेफरेंसेस करके सेक्शन हम बनाते हैं, उस रेफरेंसेस सेक्शन में इसको हम लेते हैं. दिस आई हैव डिस्कस्ड इन अर्लियर लेक्चर कि आपका जो एक एक कॉमन फॉर्मेट होता है प्रेजेंटेशन का, जब हम पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के बारे में जब डिस्कस कर रहे थे तो मैंने आपको एक बताया था कि बेसिक स्ट्रक्चर होता है आपके पूरे पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन का व्हेन यू आर पुटिंग इन फ्रंट ऑफ एन एकेडमिक कम्युनिटी. तो उसमें एक मैंने बताया था लास्ट में रेफरेंसेस करके एक सेक्शन होता है जिसमें कि आप रेफरेंसेस को डालते हैं, देयर इज लिस्ट ऑफ रेफरेंसेस. तो इसका मतलब जिस जगह जिस आर्टिकल के अंदर में आप साइटेशन लिख रहे हैं उसी आर्टिकल के अंदर उन साइटेशन का रेफरेंसेस डिटेल्स भी आपको उसी आर्टिकल के अंदर ही देना है लास्ट में. ठीक, सो जो रेफरेंसेस जो सेक्शन होता है उसमें क्या क्या चीजें होती हैं, ऑथर का नेम होता है, टाइटल ऑफ द डॉक्यूमेंट होता है, मतलब ऑथर किस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट से आपने कंटेंट को उठाया है वो टाइटल ऑफ द डॉक्यूमेंट, जनरली टाइटल ऑफ द रिसर्च पेपर और आर्टिकल. फिर डेट एंड ईयर ऑफ पब्लिकेशन, ठीक है, डेट जनरली एग्जैक्ट डेट नहीं देते हम लोग, ईयर ऑफ पब्लिकेशन देते हैं. प्लेस ऑफ पब्लिकेशन भी दिया जाता है, कौन से जगह पे है, कौन सा कंट्री क्या है. एडिशन देना जरूरी होता है, पीरियोडिसिटी जैसे वॉल्यूम, इश्यू, पार्ट नंबर, ये इंपॉर्टेंट है, इसको देना जरूरी होता है. और सीरीज देते हैं, साथ में पेज नंबर देते हैं यहाँ पे. ठीक है, एक और चीज इसमें इंक्लूड होता है पेज नंबर. सो ऑथर नेम, टाइटल ऑफ द डॉक्यूमेंट दैट द ऑथर हैज रिटन, ईयर ऑफ पब्लिकेशन, प्लेस ऑफ पब्लिकेशन, एडिशन, वॉल्यूम, इश्यू, दैट इज पीरियोडिसिटी जिसको बोलते हैं, सीरीज नंबर एंड पेज नंबर. ये एलिमेंट्स जो होते हैं रेफरेंस में रहते हैं, डिटेल्स में जिसको बोलते हैं डिटेल रेफरेंस जो होता है, ये सभी एलिमेंट्स उसमें होने चाहिए. अब हम स्टाइल्स में आ जाते हैं, एपीए स्टाइल, चिकागो स्टाइल, एमएलए स्टाइल, ये सब स्टाइल्स फॉर बुक्स. अब जैसे मैंने अभी आपको यहाँ भी बताया था कि बुक्स, जर्नल, न्यूज़पेपर ऐसे होता है, तो अगर आप बुक का कोई रेफरेंस लिख रहे हैं अपने टेक्स्ट के अंदर में, किसी बुक से इंस्पायर होकर आप लिख रहे हैं एंड यू आर फॉलोइंग एपीए स्टाइल, अगर एपीए स्टाइल फॉलो कर रहे हैं किसी बुक का रेफरेंस का, तो कैसे लिखना है, नेम ऑफ द ऑथर, देखिए नेम ऑफ द ऑथर, उसके ऊपर देखिएगा टाइटल ऑफ द ऑथर सबसे पहले आता है, ये सरनेम है ऑथर का, डार्विन, कॉमा सी, ठीक, सो दिस इज द सरनेम एंड एब्रीविएशन में उसका नेम आता है. ठीक है, तो डार्विन कॉमा लगता है, ध्यान में रखिएगा कॉमा लगाना है, फिर सी लिखेंगे, फिर डॉट लगाते हैं, जो कॉमा डॉट जहां पे दिख रहा है ना वो स्पेसिफिक है, उसको वैसे ही यूज करना पड़ता है. तो डार्विन कॉमा लिखना है, मतलब सरनेम कॉमा नेम ऑफ द ऑथर एब्रीवेटेड, कंप्लीट नेम नहीं लिखते, एब्रीविएशन लिखते हैं, जैसे सी, फिर डॉट लगेगा, उसके बाद ब्रैकेट्स लगेगा, 2006 दैट इज द ईयर ऑफ पब्लिकेशन, ब्रैकेट कंप्लीट, फिर एक और डॉट लगेगा, देन कम्स द टाइटल ऑफ द पेपर और ऑन द ओरिजिन ऑफ स्पीशीज बाय मीन्स ऑफ नेचुरल सिलेक्शन. ये आपका टाइटल ऑफ द पेपर है, ये इटैलिसाइज्ड है, इटैलिक्स में है, ठीक है, इटैलिक्स में होना चाहिए, उसके बाद डॉट लगेगा, फिर डॉट लगेगा, उसके बाद फिर न्यूयॉर्क, दिस इज द प्लेस ऑफ पब्लिकेशन, ठीक है, न्यूयॉर्क इज द प्लेस ऑफ पब्लिकेशन, फिर कोलन लगता है, कोलन लगाना है, उसके बाद फिर पब्लिकेशन का नाम, ठीक है, डोवर पब्लिकेशन लिखा है, फिर डॉट लगेगा, तो दिस इज द एपीए स्टाइल. ठीक, अब इसी चीज को अगर हम चिकागो स्टाइल में देखते हैं, चिकागो मैनुअल स्टाइल में देखेंगे, तो सरनेम आ गया, कॉमा चार्ल्स, दिस इज द फुल नेम, ठीक है, दिस इज द डार्विन इज द सरनेम, देखिए सरनेम पहले आ रहा है, हर जगह में सरनेम पहले आएगा, सरनेम आएगा फिर कॉमा जरूर लगाना है, सब जगह देखिएगा हर एक स्टाइल में सरनेम पहले आता है फिर कॉमा लगता है, देन कम्स द नेम, चिकागो स्टाइल में फुल नेम लेते हैं, फिर डॉट लगाना है,
फिर ईयर लिखेंगे विदाउट ब्रैकेट्स, ईयर लिखेंगे फिर डॉट लगाना है, फिर जो है टाइटल ऑफ द पेपर इन इटैलिक्स इटैलिसाइज्ड फॉर्मेट में, देन अगेन डॉट फुल स्टॉप जिसको बोल रहे हैं, उसके बाद प्लेस ऑफ पब्लिकेशन न्यूयॉर्क कोलन, देन कम्स द पब्लिकेशन नेम देन फुल स्टॉप। सो डॉट कॉमा ये सब कोलन ये सब जो है ना ये बहुत नेसेसरी है, ये इसको मिस नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद आता है एमएलए स्टाइल, मॉडर्न लैंग्वेज एसोसिएशन स्टाइल में कैसे लिखना है, अगेन सर नेम कॉमा फुल नेम डॉट। अब डायरेक्टली हम जो कहाँ लिख रहे हैं यहाँ पे, वी आर पुटिंग द नेम ऑफ द नेम टाइटल ऑफ द चैप्टर, ठीक है। आप बुक है ना, बुक है तो टाइटल ऑफ द बुक हो गया, टाइटल ऑफ द बुक ऑन द ओरिजिनल स्पीशीज। आप ये देखिएगा इसको अंडरलाइन किया हुआ है, इट इज अंडरलाइन, एंड लास्ट में जो है डॉट लगा है, दैट इज फुल स्टॉप। देन कम्स द प्लेस कोलन, देन द पब्लिकेशन नेम कॉमा ईयर ऑफ पब्लिकेशन, देन फुल स्टॉप। सो दिस इज हाउ वी रेफर अ बुक इन अवर रेफरेंसेस, ठीक है। तो रेफरेंसेस सेक्शन में इस टाइप से हम बुक को रेफर करेंगे। नेक्स्ट इज फॉर जर्नल आर्टिकल्स, तो किसी जर्नल आर्टिकल से अगर हम लोगों ने इंस्पिरेशन लिया है तो एपीए स्टाइल में कैसे लिखना है, जैसे सरनेम कॉमा शॉर्ट शॉर्ट में उसका एब्रीवेटेड उसका नेम, फिर डॉट ब्रैकेट के अंदर ईयर ऑफ पब्लिकेशन, फिर डॉट फिर द टाइटल ऑफ पब्लिकेशन, वेब 2.0 स्ट्रैटेजी इन लाइब्रेरीज एंड इंफॉर्मेशन सर्विसेज, दिस इज द टाइटल ऑफ द पब्लिकेशन, ठीक है। टाइटल ऑफ द पब्लिकेशन के बाद उसके बाद डॉट, उसके बाद आएगा ऑस्ट्रेलियन लाइब्रेरी जर्नल, मतलब जर्नल का नेम, दैट विल बी इन इटैलिक्स। अब देखिएगा बुक और इसमें क्या डिफरेंस आ गया, बुक में जो है वो टाइटल इटैलिक्स में था, इसमें पब्लिकेशन का नेम जो है जर्नल जो है वो इटैलिक्स में रहेगा। उसके बाद कॉमा लगेगा, फिर वॉल्यूम नंबर आता है, दिस इज द वॉल्यूम नंबर एंड दिस इज द इश्यू नंबर, ठीक है। सो दिस इज द वॉल्यूम नंबर एंड इश्यू नंबर, ठीक, ब्रैकेट्स में इश्यू नंबर आ जाएगा, ठीक। उसके बाद कॉमा लगेगा, उसके बाद पेज नंबर, दिस इज फ्रॉम एंड टू, फ्रॉम 365-376, देन डॉट। सो दिस इज द वे इन विच वी प्रेजेंट अवर साइटेशन फॉर जर्नल आर्टिकल्स। चिकागो स्टाइल में सेम सरनेम आ गया, कॉमा लग गया, एब्रीविएटेड नेम डॉट 2000 जैसे ईयर डॉट नेम ऑफ द आर्टिकल डॉट नेम ऑफ द जर्नल इन इन इटैलिक्स कॉमा, दिस इज द वॉल्यूम नंबर एंड दिस इज द ये अभी इश्यू नंबर। उसके बाद फिर कोलन, देखिए यहाँ पे कोलन लग रहा है, याद रखिएगा चिकागो स्टाइल में कोलन लगता है। उसके बाद पेज नंबर आता है फ्रॉम टू, फिर डॉट। एमएलए स्टाइल में सरनेम कॉमा फुल नेम डॉट डबल कोट्स में, देखिए यहाँ पे डबल कोट्स में नेम ऑफ द आर्टिकल, ठीक है, नेम ऑफ द आर्टिकल डबल कोट्स कंप्लीट। उसके बाद ऑस्ट्रेलियन लाइब्रेरी ऑफ जर्नल, ये देखिए अंडरलाइन में आया है, सो नेम ऑफ द जर्नल इज अंडरलाइन। देन कम्स योर वॉल्यूम नंबर डॉट लगा के इश्यू नंबर, ठीक है, वॉल्यूम नंबर डॉट इश्यू नंबर, ब्रैकेट्स के अंदर ईयर कोलन लगा के पेज नंबर फ्रॉम टू। सो दिस इज हाउ वी पुट अवर साइटेशन इन व्हेन वी आर टेकिंग फ्रॉम जर्नल आर्टिकल, ठीक। सो ये दो मेन चीज है जिसको हम जनरली यूज करते हैं बुक्स एंड जर्नल्स के लिए, मैंने आपको बताया। इसके डिटेल्स आपको और स्टडी करना है तो आप जो है उसका वेबसाइट पे जाके स्टडी कर सकते हैं, आईपीए चिकागो और एमएलए स्टाइल का। हम लोग जनरली जर्नल्स और बुक्स का ही बहुत ज्यादा रेफरेंसेस यूज करते हैं अपने थीसिस में। तो इनमें से तीन इन तीनों में से कोई एक स्टाइल आपको फॉलो करने के लिए कहा जाएगा। जनरली जो वो स्टाइल होता है ये एपीए स्टाइल जनरली फॉलो किया जाता है, एपीए स्टाइल सबसे पॉपुलर स्टाइल है, इसी को हम जनरली फॉलो करते हैं। सो ये आपके थेसिस में भी यही फॉलो होगा, 90% चांस है, क्योंकि अभी तक यही फॉलो हो रहा है, वो स्लोली चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो एपीए स्टाइल फॉलो हो रहा होगा, जनरल और बुक स्टाइल का मैंने आपको एक आइडिया दिया है। सो एपीए स्टाइल का सम बेसिक्स जो है, एपीए स्टाइल रिक्वायर्स ऑथर्स टू बी ऑथर्स टू यूज द पास्ट टेंस और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस व्हेन यूजिंग सिंगल फ्रेजेस टू डिस्क्राइब अर्लियर रिसर्च, ठीक है। तो इसमें जो है एग्जाम्पल में जैसे जोन्स 1998 फाउंड और जोन्स 1998 हैज फाउंड, ठीक है, तो ये हम लोग ये पास्ट टेंस में लिख रहे हैं, ठीक है, फाउंड इज पास्ट टेंस, फाइंड करके नहीं लिखना है, ठीक है। सो जोन्स प्रपोज्ड और हैज प्रपोज्ड ये लिख सकते हैं, मतलब पास्ट टेंस में लिखते हैं, हमें जब भी हम इन इन साइटेशंस दे रहे हैं, जब हम अपने इन इन टेक्स्ट जब आर्टिकल अपने इन टेक्स्ट जब साइटेशंस देते हैं तो हम लोग पास्ट टेंस में लिखते हैं,
कि उन्होंने ऐसा कर दिया था, तो दे फाउंड और दे प्रपोज्ड, ये दोनों जो है हम लोग यूज करते हैं. फाउंड या प्रपोज्ड ही जनरली दिए दो वर्ड्स जनरली सबसे कॉमनली हम यूज करते हैं इनसाइड द टेक्स्ट. सो इट इज गुड टू यूज कोटेशंस. व्हेन, कब यूज करना है कोटेशंस, मतलब एग्जैक्टली जैसा था वैसे का वैसे अगर हम उसको पुट करना चाहते हैं. सो व्हेन वी वांट टू एनालाइज और चैलेंज द कोटेशन इन द क्वेश्चन, कि जो जो किसी ने प्रपोज किया था उसको हम चैलेंज कर रहे हैं, या उस पर हमने कुछ एक एडिशनल चीज सोचा है, जो आइडिया निकल के आया हमारे अंदर जो दैट इज बेटर देन दैट पर्टिकुलर प्रपोजल. और इफ वी फील द कोटेशन सपोर्ट्स अवर ओन आर्गूमेंट और पॉइंट ऑफ व्यू, ठीक. सो हमने जो आर्गूमेंट रखा है उसको सपोर्ट करता हुआ कोटेशन है, मतलब एज इट इज उसको कॉपी कर रहे हैं हम, तो कोटेशन मार्क के अंदर कॉपी करेंगे. वी वॉन्ट टू एड इंटरेस्ट और इम्पैक्ट टू एन इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन, तो उसमें जो है इम्पैक्ट क्रिएट होता है कि जिसने ऑलरेडी प्रपोज किया था वही चीज हम और स्ट्रांगली उसको यूज करके दिखा रहे हैं, उसको हम लोग ने स्ट्रांगली यूज किया है. तो इफ वी आर डायरेक्टली कोटिंग फ्रॉम ए वर्क, वी विल नीड टू इंक्लूड द ऑथर, ईयर ऑफ पब्लिकेशन एंड द पेज नंबर फॉर द रेफरेंस, ठीक. तो पेज नंबर जो है पी डॉट करके हमेशा जो है हम लिखते हैं, जैसे यहाँ पे P.199 लिखा है. सो हम अगर कोटेशन मार्क में लिख रहे हैं, जैसे स्टूडेंट्स ऑफन हैड डिफिकल्टी यूजिंग एपीए स्टाइल एस्पेशली व्हेन इट वाज देयर फर्स्ट टाइम, सो दिस इज द एग्जैक्ट वर्ड्स एग्जैक्ट सेंटेंस दैट वाज प्रपोज्ड बाय जोन्स इन 1998 इन द जर्नल वेयर द पेज नंबर इज 199. यू कैन फाइंड दिस टेक्स्ट. सो ये अपन ने अपने टेक्स्ट में यूज किया है, तो हमको लिखना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू जोन्स 1998 स्टूडेंट, ये डबल कोट्स में लिख के फिर पेज नंबर देना पड़ेगा. तो जब भी हम ऐसे लिखते हैं तो साइटेशन इस प्रकार से देना है. अगर ऐसे इस प्रकार से साइटेशन नहीं देंगे, ये एपीए स्टाइल का साइटेशन है, जनरली एपीए स्टाइल में ही साइटेशन हम देते हैं जब हम लोग जो है कोटेशन मार्क में कुछ लिख रहे हैं. सो कोटेशन मार्क इज नथिंग बट एग्जैक्टली जो ऑथर ने बोला था एग्जैक्टली वही हम कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, तो वो कोटेशन मार्क में देना है विथ प्रॉपर साइटेशन, ठीक. सो सम बेसिक्स ऑफ साइटेशन, जो साइटेशन मतलब जो इन इन टेक्स्ट हम जो साइटेशन देते हैं उसके लिए ए वर्क बाय 3 और 5 ऑथर्स अगर है, तो जैसे यहाँ पे आप ऑब्जर्व करेंगे कि एक से ज्यादा ऑथर्स हैं, तो केनिथ कॉमा कॉर्नेल कॉमा सन कॉमा बेरी एंड हार्लो 1993, तो इसके बदले में आप ऐसे भी लिख सकते हैं कर्निस एट ऑल कॉमा 1993, ETAL डॉट, याद रखिएगा इट इज ETAL डॉट, ET के बाद स्पेस उसके बाद AL के बाद डॉट है, ठीक है. ET डॉट AL डॉट नहीं लिखना है, ET स्पेस AL डॉट, ठीक. तो ETAL जो है इसको एटाल बोलते हैं. एटाल रिप्रेजेंट्स दैट मोर देन वन ऑथर्स आर देयर, द फर्स्ट ऑथर इज कर्निस एंड कर्निस एंड सो एंड देयर फ्रेंड्स और देयर कोलिग्स हैव पब्लिश द पेपर. सो ये इन टेक्स्ट साइटेशन जब हम देते हैं तो इस टाइप से हमको लिखना पड़ता है. एटाल हमको लिखते हैं, हम लोग लिखते हैं. तो जनरली क्या होता है, फर्स्ट साइटेशन अगर दे रहे हैं, पहली बार अगर मेंशन कर रहे हैं तो पूरा डिटेल लिखते हैं, सेकंड टाइम अगर हम उसको मेंशन करते हैं तो हम लोग एटाल लिखते हैं, पूरा डिटेल नहीं लिखते हैं कितने कितने ऑथर नेम्स हैं सबको नहीं लिखते हैं, एटाल करके लिखते हैं, ठीक. अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन है वो एक ऑथर है, तो ऑर्गेनाइजेशन को कैसे लिखना है या एसोसिएशन को कैसे लिखना है, एसोसिएशन नेम ब्रैकेट में ईयर, ठीक. सो तो अकॉर्डिंग टू अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन, ठीक, एक पैकेट में 2000, तो ईयर ऑफ पब्लिकेशन बताएंगे कि उस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन ने एक पब्लिश किया था कुछ पेपर, उस पेपर का हम लोग इसमें जो है रेफरेंस दे रहे हैं, ठीक है. सो यहाँ पे जो है नेम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन देते हैं और ईयर देते हैं, ठीक. सो सम एग्जाम्पल्स आप यहाँ पे देख सकते हैं, बुक्स का रिलेटेड अगर साइटेशन उसको कैसे लिखना है, तो साइट यहाँ पे लिया है रेफरेंस लिस्ट. रेफरेंस मतलब आपके रेफरेंसेस वाला जो सेक्शन होगा, मतलब विद इन द टेक्स्ट जो जो टेक्स्ट आप लिख रहे हैं उस टेक्स्ट के अंदर दो चीजें होनी चाहिए, एक तो साइटेशन होगा और उसके करस्पॉन्डिंग रेफरेंसेज होंगे. साइटेशन जो है वो इन टेक्स्ट होता है विद इन द टेक्स्ट, और रेफरेंस कहाँ आएगा, उसी उसी आर्टिकल में लास्ट में आएगा. सो अगर हम बुक को रेफर कर रहे हैं तो साइटेशन कैसे देना है, ठीक, एपीए स्टाइल में, जैसे नेम ऑफ द ऑथर ब्रैकेट में ईयर कॉमा पेज नंबर व्हेन वी आर साइटिंग अ बुक, और उसी का करस्पॉन्डिंग रेफरेंस कैसे दिखेगा, जो है सरनेम, फिर एब्रीविएशन में उसका नेम, ब्रैकेट में उसका ईयर, देन इटैलिक्स में नेम ऑफ द बुक,
ठीक है, नेम ऑफ द बुक, उसके बाद ईयर, प्लेस ऑफ पब्लिकेशन, देन द पब्लिकेशन पब्लिकेशन पब्लिकेटर्स नेम, ठीक है, जिसने जिसे पब्लिश किया है, पब्लिशर्स नेम, ठीक। टू ऑथर्स हैं तो देखिएगा साइटेशन में हैंड लगाना पड़ेगा, एम्परसेंट लगाते हैं, ठीक है, और साइटे जब रेफरेंस पे भी जो है एम्परसेंट लगाएंगे, ठीक। नो ऑथर है तो हम लोग जो है डायरेक्टली उसका क्या बोलते हैं, जो उसका आर्टिकल का नेम है उस आर्टिकल के नेम को डायरेक्टली लिखते हैं, या बुक के नेम को डायरेक्टली लिख देते हैं, यूनाइटेड प्रेस इंटरनेशनल स्टाइल बुक, यह हो गया बुक का नेम, फिर ईयर देना है, ठीक। कॉरपोरेट ऑथर अगर है, से एक पर्टिकुलर कॉरपोरेट को बिलोंग करते हैं, जैसे IBM हो गया, उन लोग भी पब्लिश करते हैं अपने पेपर्स, सो उस टाइप से जो है हम लोग दे सकते हैं उनका कॉरपोरेट का नेम, ईयर एंड पेज, पेज ऑफ वेयर द आर्टिकल इज देयर जिसका रेफरेंस हम यूज कर रहे हैं, ठीक है। एडिटेड बुक मतलब इसमें आप ऑब्जर्व करेंगे मोर और लेस सिमिलर है जो अपन ने साइटेशन अभी स्टाइल्स अपन ने देखा था, ठीक। जर्नल मैगजीन के लिए जो है वी हैव ऑलरेडी सीन, वन ऑथर अगर है तो साइटेशन देते वक्त उसी ऑथर का सरनेम कॉमा ईयर कॉमा पेज नंबर, ठीक, अगर जर्नल मैगजीन के लिए कोर साइट साइट कर रहे हैं, ठीक है। सो अब इसमें एक और चीज़ आता है, DOI करके एक चीज़ है, डिजिटल ऑब्जेक्ट आइडेंटिफायर। सो DOI जो है वो कई आर्टिकल्स का DOI रहता है जो डायरेक्टली लिंक रहता है, जिसको आप क्लिक करेंगे तो सीधे उस पर्टिकुलर उस पेज पे पहुंच जाएंगे जहां पे वो जर्नल आर्टिकल प्रिंटेड है या अवेलेबल है ऑन द नेट। तो DOI इंडिकेटर जो होता है, ये एक ऑथराइजेशन इंडिकेटर है, कि एक जर्नल का एक ऑथराइजेशन इंडिकेटर होता है जो हेल्प करता है आइडेंटिफाई करने के लिए, ये यूनिकली आइडेंटिफाई कर देता है इस पर्टिकुलर आर्टिकल को। सो DOI देना भी अच्छी बात है, अगर आप किसी स्टैंडर्ड जर्नल में पब्लिश करेंगे जैसे SCI या स्कोपस में, तो आपके भी आर्टिकल को एक DOI नंबर मिलेगा। सो दिस इज हाउ वी पुट आवर साइटेशंस एंड रेफरेंसेस फॉर जर्नल्स एंड मैगजीन्स, एंड दिस इज फॉर ई-बुक्स। ई-बुक्स अगर है तो उसका आपको जो है लिंक जरूर देना है, लिंक हैज टू बी गिवन। सो यहाँ पे लिखेंगे अवेलेबल फ्रॉम, लिख के लिंक को सप्लाई करना है, लिंक को पुटअप करना है, ठीक है। रिट्रीव फ्रॉम लिंक प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, रिट्रीव फ्रॉम लिंक, ठीक, या अवेलेबल फ्रॉम लिंक, तो इसको देना जरूरी है। साइटेशन के वक्त जो है जस्ट वी हैव टू पुट द ऑथर्स सरनेम एंड द ईयर ऑफ पब्लिकेशन। सर जैसे ये जो लिंक है, अगर खुद की वेबसाइट है अपनी पर्सनल, तो उस वेबसाइट पर लिंक दे सकते हैं ना उसमें अगर है तो? हाँ हाँ बिल्कुल, उस पर्टिकुलर जहाँ पे आपका PDF या जहाँ पे आर्टिकल आपका डिस्प्ले हो रहा है ना, उसका जो है आप वेब एड्रेस को कॉपी करके अवेलेबल एट ऐसे करके लिख सकते हैं, या रिट्रीव फ्रॉम ऐसे करके स्पेस लगा के लिख दीजिए, लिंक को कॉपी पेस्ट कर दीजिए। मेरा अपना खुद का वेबसाइट है तो वो मैं उसमें डाल सकता हूँ ना? हाँ, जैसे आपके खुद के वेबसाइट में आपने कोई आर्टिकल पब्लिश किया हुआ है और उस आर्टिकल को आपने रेफरेंस पर अपने यूज किया है, तो आप उस पर्टिकुलर वेबसाइट का आप जो है लिंक को यहाँ पे URL को कॉपी पेस्ट करके दे सकते हैं, जी। ओके सर, ओके, ठीक है। यू मस्ट हैव यूज्ड इट, है ना, आपने अपने टेक्स्ट में उसको यूज किया है तभी आप रेफरेंस उसको डालेंगे, बस ये इतना ध्यान रखना है, ओके सर, ठीक। सो होपफुली अभी तक जो डिस्कशन हुआ था सबको समझ में आया होगा। किसी को कुछ पूछना है क्या अभी अभी जो डिस्कशन हुआ अभी तक का? Any doubts, any questions? So, सर एक जस्ट ये पूछ रहा था अभी, मिस्टर टुकाराम जी ने जो पूछा कि जी, उनकी वेबसाइट है, किसी के पर्सनल वेबसाइट में अगर वो लिंक मैंने डाला बट उसको मैं यूज नहीं किया हूँ, तो जब डाला है तो मैं वो अपना पर्सनल वेबसाइट को कैसे उसमें बता सकता हूँ रेफरेंस में? नहीं, देखिए साइटेशन अगर किया आपने, If you have put the citation, आपने अपने इन टेक्स्ट जो आपका आपने लिटरेचर बनाया है, उस लिटरेचर में आपने साइटेशन दिया है कि मैंने उस पर्टिकुलर मतलब ये ऑथर है उसका चीज मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, तो फिर उसका आपको रेफरेंस में लिखना पड़ेगा। अगर वो वेबसाइट है तो मैं लिंक अपना अपना प्राइवेट मतलब मेरा वेबसाइट मैं कैसे लिंक लगा सकता हूँ? अब मेरा वेबसाइट जस्ट मैं अपने यूज के लिए बनाया है, बट जो मैं सोर्स जहाँ से लिया हूँ वो मैं जस्ट अपना एक मतलब शॉर्टकट टूल करके मैं वहां पे डाल के रखो, बट आई हैव नॉट यूज्ड फॉर माय वेबसाइट प्रिपरेशन, तो मैं अपने वेबसाइट को कैसे लिंक दे सकता हूँ सर? हाँ, वही पॉइंट वो है कि अगर आपके वेबसाइट में मतलब सिचुएशन बता रहा हूँ, जिस सिचुएशन में आप अपने वेबसाइट का लिंक देंगे कि आपका वेबसाइट है, उस वेबसाइट में आपने एक पेपर
एक जर्नल एक आर्टिकल लिखा है, ठीक है, आपका ही वेबसाइट है, आपने वहाँ पे एक आर्टिकल लिखा है, या आपने ब्लॉग, आपका एक ब्लॉग है उसमें आपने कुछ आर्टिकल लिखा है, और उस आर्टिकल का रेफरेंस आप अपने टेक्स्ट में दे रहे हैं, उस अच्छा आर्टिकल का रेफरेंस, हाँ उस आर्टिकल का रेफरेंस आप अपने टेक्स्ट में दे रहे हैं, तो फिर आप उसका रेफरेंस देंगे हाँ फोर्स, देन इट विल ओके, देन इट इज ओके, हाँ देन इट इज ओके। यस, अदरवाइज क्योंकि मैं अगर उसको अपने आर्टिकल मतलब उसको कोई यूज ही नहीं कर रहा हूँ नहीं नहीं तो मैं फिर नहीं अपने वेबसाइट के लिए कुछ यूज नहीं किया हूं तो मैं उसको नहीं कैसे रिफर कर सकता हूँ कि नहीं जस्ट उसको वो नहीं तो। नहीं नहीं उसको नहीं कर सकते, हाँ सर उसको नहीं कर बिल्कुल सकते, उसको आप ओके बिब्लियोग्राफी में दे सकते हैं, ठीक, इफ बिल्कुल यू सर वांट बिल्कुल यू कैन पुट इन बिब्लियोग्राफी, लेकिन रेफरेंसेस में नहीं देना है उसको। बिल्कुल सर बिल्कुल सो टू सम अप द थिंग्स दैट वी हैव डन टुडे इज द वेरियस स्टाइल्स वी हैव सीन, एपीए स्टाइल, एमएलए स्टाइल, चिकागो स्टाइल, एएमए, एसीएस, एएमएस, एएससी स्टाइल्स, सो आउट ऑफ व्हिच द वेरी पॉपुलर आर एपीए एंड चिकागो एंड एमएलए स्टाइल, जो आप आपके थीसिस में यूज होगा, तो जनरली एपीए स्टाइल यूज होने वाला है थीसिस में। सो वी हैड सीन हाउ टू रेफर बुक्स, हाउ टू रेफर जर्नल आर्टिकल्स, ये दो बहुत मेजर इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो हम बहुत ज्यादा यूज करते हैं, बुक्स को रेफर करते हैं और जर्नल आर्टिकल्स को रेफर करते हैं। इसके अलावा भी जैसे अभी आपने डिस्कस किया कि हम वेबसाइट्स भी वो कर सकते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है डेटा कलेक्शन जब हम करते हैं तो हम किसी वेबसाइट से करते हैं, तो वो वेबसाइट का सोर्स आपको प्रॉपरली देना पड़ेगा, ठीक। तो वेबसाइट का सोर्स को देने के लिए जो है ये तरीका जो था जो अभी मैंने यहाँ पे बताया था, जैसे ई बुक, ऑनलाइन इंसाइक्लोपीडिया, ऑनलाइन डिक्शनरी, तो इस टाइप से हम जो है उसको रिप्रेजेंट करेंगे, अवेलेबल फॉर्म लिख के या रिट्रीव फॉर्म लिख के या सोर्स कोलन लगा के भी आप लिख सकते हैं। तो जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर सोच लीजिए आपने आप स्टॉक मार्केट का डेटा निकाल रहे हैं, सो यू आर रेफरेंसिंग द एनएससी वेबसाइट टू कलेक्ट द डेटा, तो आप जैसे एक ग्राफ बना के दिखा रहे हैं, जो डेटा कलेक्ट हुआ था वो एनएससी वेबसाइट से था, तो आप डेटा डिस्प्ले कर रहे हैं, जैसे आप जो है एक टेबलेटेड फॉर्म में डेटा डिस्प्ले कर रहे हैं स्टॉक मार्केट का, और वो स्टॉक मार्केट का डेटा आपने एनएससी का वेबसाइट से निकाला है, तो वहाँ पे आपको सोर्स लिखना पड़ेगा, जैसे आप टेबल दिखाएंगे टेबल के साथ साथ आपको एक सोर्स भी लिखना पड़ेगा, टेबल का टाइटल ब्रैकेट के अंदर सोर्स, कि सोर्स कहाँ से आ रहा है, एनएससी का वेबसाइट का यूआरएल, और ये यूआरएल जो सोर्स है उसको आपको रेफरेंस लिस्ट में भी डालना पड़ेगा कि हमने जो है डेटा जो रिट्रीव किया था वो फ्रॉम द वेबसाइट अपने रिट्रीव किया था, तो उसको आपको अपने रेफरेंसेस में डालना पड़ेगा, ठीक। सो हर चीज जो भी आप अपने आर्टिकल में यूज कर रहे हैं, अगर वो आपका खुद का प्योरली आपका खुद का नहीं है तो उस पे आपको रेफरेंस डालना ही पड़ेगा, अगर रेफरेंस नहीं डालते हैं, साइटेशंस प्रॉपरली नहीं करते हैं, तो वो प्लेगरिज्म के कैटेगरी में आने लगेगा, ठीक। तो दिस इज द स्टैंडर्ड वे ऑफ राइटिंग द पेपर्स, सो होपफुली ये एक बेसिक आप लोग को समझ में आया होगा और ये आपको इन्फॉर्मेशन काम आएगा आपके थीसिस राइटिंग के वक्त। एक्सक्यूज मी सर, जी बोलिए। सर मैं ये पूछ रहा था जैसे सर हम IAS कोड का यूज़ करते हैं तो जी उसको अगर हम रेफरेंस में डालते हैं तो सर वो कौन से कैटेगरी में आएगा आईएस कोड मतलब क्या होता है? सर? वो एक्चुअली में जैसे हम स्टील का ऐसे या RCC का हम ये कोड यूज़ करते हैं, ये जी हाँ इंडियन स्टैंडर्ड कोड्स रहते हैं सर हाँ वो तो आईएसआई सर। इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट के वेबसाइट में रहता है क्या? नहीं सर वो एक्चुअली में फ्रीली अवेलेबल है, हम डायरेक्टली ऐसे सपोज एग्जांपल एक RCC का कोड है इंडियन हाँ स्टैंडर्ड 456-2000, हाँ तो ये तो कोड है ये तो जैसे हम मतलब इसको अगर रेफरेंस में देते हैं। है, ये किसी किसी ऑर्गेनाइजेशन या किसी एंटिटी ने तो डिसाइड किया होगा ना, जी आई सर ये ट्रिपल ई ने BIS, डिसाइड ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड किया, BIS। एग्जैक्टली बीआईएस, जी आप बीआई के वेबसाइट में जाइएगा, वहां जी पे सर जरूर इसका लिस्टिंग होगा, आप उस ओके वेबसाइट का उस पर्टिकुलर पेज का यूआरएल को अपने रेफरेंस में दे सकते हैं, ओके सर ठीक है, ठीक है या सर तो आप अगर किसी बुक से उठाए हैं तो बुक का जी रेफरेंस सर दे दीजिए, ओके सर है ना। जी सर तो इसलिए जनरली हम लोग तीन चीज से ज्यादातर हम लोग अपने डेटा को उठाते हैं, एक तो या हम जनरल आर्टिकल से उठाएंगे, या तो बुक से उठाएंगे, या तो फिर किसी वेबसाइट से उठाएंगे, तो ये तीनों का जो है रेफरेंसेस या साइटेशंस का जो तरीका है वो अपन ने अभी देखा है, इसको यूज करिएगा अपने आर्टिकल के अंदर, ओके सर ठीक, थैंक यू सर। वेलकम। सर मुझे लास्ट क्वेश्चन पूछनी है जी हाँ सर, जैसे अभी लिटरेचर सर्वे में जैसे मैंने 5 रिसर्च पेपर निकाला,
और उसको पढ़ने के बाद उसका कंक्लूजन लिखा अलग अलग पांचों का, जी हाँ और फिर उसमें मैंने अपना सजेशन दिया जो भी देना था उसमें, कि मैं अगर हाँ होता हूँ इसको ऐसा कर सकते हैं तो क्या ये एज अ आर्टिकल हम इसको कहीं डाल सकते हैं। नहीं, ये तो नहीं आ पाएगा, मेरे को लगता है ये इसके परव्यू में नहीं आ रहा है। एक और बार बताइए, मैं फिर से थोड़ा सुनूं अच्छे से, उसके बाद मैं उसको कुछ बता पाऊंगा। बताइए तो, फिर से सर पूरी मैं कह बोलिए। रहा हूँ कि पांच रिसर्च पेपर है जो मैंने पढ़ा हाँ उसका मैंने कंक्लूजन निकाला, जो भी 10 लाइन हाँ जितनी भी लाइन्स मेरे को लिखनी है, बिल्कुल बिल्कुल और उसके बाद मैंने उस कंक्लूजन पे उनके रिसर्च पेपर पे अपना सजेशन मैंने अलग से लिखा, हाँ, सही है, बिल्कुल सही है। तो वो जो मेरा कंक्लूजन और सजेशन दोनों को मिला के आर्टिकल बना सकते हैं। हाँ, ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपने पूछा है। ये जो आप कह रहे हैं ना, ये तरीका होता है हम लोग जब वो रिव्यू पेपर बनाते हैं। रिव्यू पेपर पे रहता है सर ये। हाँ, जब हम लोग रिव्यू पेपर बनाते हैं ना, जैसे हम लोग ने, जैसे सर्वे पेपर बोलते हैं जिसको, ठीक है, तो सर्वे पेपर जब हम बनाते हैं तो जो है इस टाइप का हम लोग को काम करना पड़ता है।